हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। इस चैनल में आपको जीके के कुछ बेसिक क्वेश्चंस बताए जाएंगे जो कि आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड होंगे। आज का टॉपिक है बैक्टीरिया, जिसे हिंदी में जीवाणु कहते हैं। इससे रिलेटेड जानेंगे कि कौन कौन से डिजीज़ होते हैं जिसे आप एग्जामिनेशन में इजीली रिकॉग्नाइज कर पाओ। तो ट्रिक है कि डिप सीटीटी का कुटनी है। डी से जानेंगे कि डिप्थीरिया, प से प्लेग या तपेदिक, सी से सिफिलिस, टी से टेटनस, टी से टीबी, क से काली खांसी, कु से कुष्ठ रोग, ट से टाइफाइड, नी से निमोनिया, है से हैजा। ये सारे आपकी डिजीज़ बैक्टीरिया से रिलेटेड थे। अगर आपको वायरस से रिलेटेड वीडियो चाहिए हो तो इससे पहले हम वायरस का रिलेटेड भी वीडियो अपडेट कर चुके हैं, जिससे आप देख सकते हैं। तो इससे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके एग्जामिनेशन में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चंस है, फर्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणु की खोज किसने की? किसने की? फ्लेमिंग ने, लैम्बल ने, टैमिन ने, लीवेनहुक ने। तो लीवेनहुक ने की। निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया जीवाणु से होता है? कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? तो ये आपका आरआरबी 2003 में पूछा गया था। तपेदिक रोग होता है। निम्नलिखित में से किसे कारण दूध खट्टा होता है? बैक्टीरिया के कारण दूध खट्टा होता है। ये कुछ क्वेश्चन थे जो बैक्टीरिया से रिलेटेड थे। ऐसे और ट्रिकी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू।